नमस्कार दोस्तों। क्या आप खांसी से परेशान हैं? टेबलेट और सिरप खाने के बाद भी आपका खांसी नहीं जाता है, तो उसको ठीक करने के लिए आप हीपर सल्फ 30, एकोनाइट 30 और स्पॉन्जिया 30 इस तीनों को इक्वल क्वांटिटी में मिला करके 5 बूंद सुबह, दोपहर, शाम, रात 4 टाइम आपको लेने हैं। और उसके साथ आपको बायो कॉम्बिनेशन 6 6 गोली सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आधे कप गुनगुने पानी के साथ, और उसके साथ आप लेंगे इस्टोबॉल सिरप 10 ml सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम। खांसी आपका हमेशा के लिए समाप्त।